सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करना न भूलें ताकि आप देख सकें हमारी नई नई वीडियोस। तो स्विच यहाँ है आपका। हाँ तो स्टार्ट करेंगे। ठीक है। जब तक यहाँ प्रेशर नहीं आ जाए 40 के आपको है ना, तो 40 के आसपास इसका प्रेशर आ जाएगा। उसके बाद ये हेड चालू करना आपको है ना। 15 सेकंड लगते हैं जनरेटर में। है ना 40 हो गया। अब यहाँ चालू कर सकते हैं। हाँ, तो यहाँ पे भी इसका स्विच हाइड है। करने के बाद यहाँ पर ये डिफ़ॉल्ट सेटिंग देता है और प्रीवियस सेटिंग होता है। जो अपन ने लास्ट सेटिंग छोड़ी है, लास्ट टाइम जो अपन ने सेटिंग करके बंद किया मशीन, तो वो प्रीवियस सेटिंग में आपको वही से मिल जाएगी है। और डिफ़ॉल्ट में डिफ़ॉल्ट हो जाएगी सेटिंग, फैक्ट्री डिफ़ॉल्ट हो जाएगी। ठीक है, तो डिफ़ॉल्ट सेटिंग में जाएंगे। बाकी सर्किट सेटिंग वगैरह रहती है, सर्किट यूज़ करता मैं, और क्विक सेटिंग में डायरेक्ट यहीं से सेटिंग हो जाएगी। तो और यहाँ पर प्रेशर भी देखना है आपको है। यहाँ पर एयर इनलेट प्रेशर कितना है 60, यहाँ से जो आ रहा है एयर का वो 60 मतलब 60 आ रहा है। ऑटो इनलेट 56। ठीक है, इतना रहना चाहिए। और एक चीज़ यहाँ पर प्रेशर आपको, ये जो O2 का लाइन है, ठीक है, यहाँ पे लिखा 40 से 87 PSI है ना, तो इसके आसपास ही रहना चाहिए। इससे ज़्यादा हुआ तो अंदर के बॉल फट सकते हैं। ठीक है, आपको पहले यहाँ पर सिलेंडर से यूज़ होगा, वैसे लाइन नहीं है तो सिलेंडर से एडजस्ट करके आप देखेंगे। स्टार्ट करेंगे यहाँ पे। यहाँ स्टार्ट होने से पहले यहाँ पे स्टैंड बाय मोड में रहेगा, तो ये स्विच आपको प्रेस करके रखना, ये स्टार्ट हो जाएगा इंस्टॉलेशन। ठीक है। ठीक है, यहाँ RR आ गया आपका। तो यहाँ कोई भी सेटिंग करने के लिए आपको ये की दबाना है आपको। RR के नीचे RR पे आप जाओगे, वाइट आएगा आपको, फिर रोटेट करना है इसको, तो प्रेस करना है। ठीक है, 40 रखते हैं। FiO2 सिलेक्ट करना है, तो यहाँ आपको पहले सिलेक्ट करना है, उसके बाद इसको रोटेट करके FiO2 दिखता है। ठीक है, और पीप वगैरह भी वही सेम रहेगा सर, है ना। तो डॉक्टर के ऊपर है वो जो भी सेटिंग करेंगे वो। उसके बाद अपन यहाँ पर आ जाती है कीज में। यहाँ पर मोड सेटिंग रहेगी आपको, कौन कौन से मोड रहते हैं, ACMV वगैरह, SIMV, CPAP रहेगा आपको। इसमें 4 मोड एक्स्ट्रा है ना, प्लस है, तो ये 4 मोड इसमें अलग से है। हाँ, अपन ACMV पर रखना है। और मेन स्क्रीन कोई भी सेटिंग वगैरह में अपन घुसाएँ, जैसे क्योंकि अंदर गए अपन सेटिंग वगैरह में तो समझ नहीं आ रहा, तो डायरेक्ट मेन स्क्रीन पर। ठीक, और अलार्म सेटिंग से रिलेटेड अलार्म सेटिंग करना तो वो कर सकता हूँ, और अलार्म साइलेंट करना हो तो अलार्म साइलेंट हो जाएगा। सिस्टम सेटिंग, इसमें ये रहेगा आपको ग्राफ सेटिंग रहेगा, आपको फ्लो वर्सेस अपना ये प्रेशर वर्सेस फ्लो, तो ये आपको ये सेटिंग भी रहेगी। कौन कौन से आपको मतलब प्रेशर में आपको ग्राफ चाहिए वो। लूप में चाहिए तो लूप में आ जाएगा। ठीक, ये लूप में आ जाएगा है ना। न्यूमेरिक में चाहिए तो न्यूमेरिक में आ जाएगा आपको। इसमें सारा आपको टाइटल वॉल्यूम वगैरह जितना डिलीवर हो रहा है, कितना दिया उसका डिलीवर हो रहा है, वो सब शो हो रहा है। अब हिस्ट्री में अपना लॉग बुक ट्रेंड वगैरह अपन देख सकते हैं। पैनल लॉक करना तो पैनल लॉक हो जाएगा आपका, कोई भी की काम नहीं करेगा। किसी पेशेंट को गलती से कोई की दब गया हो तो हम ये लॉक कर सकते हैं। अनलॉक करने की अनलॉक के लिए उसी को वापस प्रेस करना है।
और मॉनिटर वैल्यू में क्या रहेगा, आपने क्या क्या दिया है, FiO2 वगैरह 63 दिया, आपको कितना डिलीवर हो रहा है पेशेंट को दिख जाएगा। टाइटल वॉल्यूम 300 सेलेक्ट कर रहा है तो ये 137 आ रहा है, थोड़ा कम है, कैलिब्रेशन करना पड़ेगा एक बार, अभी हो जाएगा, है ना। ये सब देख सकते हो आप, ठीक है ना, रेस्पिरेशन। और यहाँ पर आपको फ्रीज करना तो फ्रीज हो जाएगा आपका ग्राफ, वापस हटाना है। कैलिब्रेशन करना हो, जैसे FiO2 और टाइटल वॉल्यूम में कुछ डिफरेंट अंतर आ रहा हो तो उस टाइम पे आपको ये कैलिब्रेशन करना रहेगा। तो कैसे करना है अभी बता रहा हूँ। ये इंस्पिरेशन में होल्ड करना तो होल्ड हो जाएगा, है ना। एक्सप्रेशन में होल्ड करना तो वो भी होगा। 100% O2 देना तो यहाँ से डायरेक्ट 100% O2 चले जाएगा, ठीक। वापस हटाना वापस। और नेबुलाइजर करना हो तो यहाँ से आप नेबुलाइजर किट लगा के, ठीक है। और स्टैंड बाय मोड पर डालना तो यहाँ से प्रेस करके स्टैंड बाय, ठीक है। इसमें वापस आता है ना, इसको प्रेस करके रखना। आपको ये की सिलेक्ट करना है और यहाँ से रोटेट करना है, ठीक है। थोड़ा हर कोई भूल जाता है कि इसको करना है किसी ने, तो वापस प्रेस करना है सिलेक्ट करने के बाद। और कैलिब्रेशन कैसे करना है आपको, कैलिब्रेशन जैसे FiO2 तो बराबर आ रहा है आपका, टाइटल वॉल्यूम में अंतर आ रहा है तो आपको फ्लो सेंसर कैलिब्रेशन करना होगा, ठीक है। तो फ्लो सेंसर कैलिब्रेशन करना है तो यहाँ पे क्या लिखा है, डिस्कनेक्ट पेशेंट फ्लो वेंटिलेटर। तो ये आप कनेक्ट कर दिया अपन कैलिब्रेशन पे गए, ये फ्लो सेंसर पे सेलेक्ट किया अपन ने और प्रेस कर दिया ना। कुछ 15-20 सेकंड लगते हैं। सक्सेसफुल आया तो समझ लो आपका फ्लो सेंसर ओके, ये फ्लो सेंसर है ना, हो गया। ये पेशेंट के हिसाब से रहता है ना, वेट के हिसाब से पेशेंट के हिसाब। ऐसे निकलता है आपका, ठीक है। क्लोज करना इस साइड, स्लाइड होगा उसके बाद आपको बाहर की साइड खेलना है कि एक नोच है ना, ये नोच को इसी के नोच के इसमें लगाना है आपको, ऐसा मत लगा रहे हैं, ठीक है। इसको अंदर लगाना है, इसमें वो वेट वाला सिस्टम में अपन वेट डाल दे ऑटोमेटिकली सेटिंग वो ले लेता है। FiO2 कितना देना है, FiO2 मतलब जैसे वेट के FiO2 एक नॉर्मल तो 21 आपको सेलेक्ट कर सकते हो जो रहता है ना, बाकी 100 तक जा सकता है वो है। आपको क्या बोलना, मतलब वेट के हिसाब से, जैसे अपन वेट के हिसाब से वो अपना टाइटल रूम सिलेक्ट कर सकते हो ना, ऑटोमेटिक नहीं आपको करना पड़ेगा वो। नहीं बहुत समय रहता है ना वेट से टोटली ऑटोमेटिकली। इसमें प्रेशर सही है ना। ये HME फिल्टर है, आपको यहाँ लगानी है सर, हर पेशेंट पे बदलना है, ठीक है। और मास्क के साथ में वो बैक्टीरिया फिल्टर लगाना है वाइट वाला।
FiO2 चेक कर लेता हूँ मैं। 86 किया तो यहाँ पर वही आना चाहिए। ठीक है। FiO2 तो बराबर आ रहा है। टाइटल वॉल्यूम में थोड़ा सा 56 56 है। यहाँ O2 लो आएगा आपका। हाँ। तो आप ये देखेंगे कि सिलेंडर से आपको O2 बराबर मिल रही है ना, 40 के ऊपर। हाँ, जब तक कैसा 40 प्रेशर आ जाए फिर उसके बाद आपको जो लास्ट सेटिंग की अपना पीएस सेटिंग में जाना वो बात क्या करेंगे, ये स्टैंड बाय मोड पे चलिए प्रेस करके अपना चालू कर। फिर आप जो भी डॉक्टर बोले उस हिसाब से सेटिंग करेंगे। ये टाइटल वॉल्यूम